सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को आसान जिंदगी और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए। नमस्कार, मैं शारदा पांडे आसान ज़िंदगी किस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको खांसी की सर्दियाँ इलाज, देसी इलाज बताऊँगी जो कि बहुत ही सस्ता और आपके किचन में ही मिल जाएगा। ये देसी हल्दी है, लंबी वाली, जो गोली वाली हल्दी आती है वो आमा हल्दी है, तो वो औषधि के लिए नहीं है, ये देसी हल्दी है औषधि के लिए। तो जो मैं आपको ये औषधि बता रही हूँ, ये गले में खराश, हल्का सा खराश, गला बैठ जाना यानी आवाज़ ख़राब हो जाना, उसके लिए भी है, गले में खराश के लिए भी है और खांसी के लिए भी है। तो इसके पहले मैं एक वीडियो और दे चुकी हूँ, केले के पत्ते का भस्म जो कि शहद में मिला के चाटने से भी खांसी ठीक होती है। और तमाम लोग पूछते हैं कि और बताओ इलाज खांसी का, तो मैं उनको बताती थी कि हल्दी को भून के कोयले में या गैस में भून के उसको आप शहद में डुबा के रखें और जब भी खांसी आए तो आप उसको अपने मुंह में डाल के चूसें। ऐसा 3 से 4 बार करने में काफ़ी आराम होता है। तो मैं आपको आगे दिखा रही हूँ कि इस हल्दी का औषधि कैसे बनाते हैं। तो ये हम गैस जला लिए और गैस की आंच को कम कर दिए। ये एकदम से कम कर लीजिए गैस की आंच को। आप कोयला में भी इसको भून सकते हैं, पर कंडे की आग में नहीं भूना जाता क्योंकि कंडे की आग इसमें चिपक जाती है, अंदर घुस जाती है। कोयला जो होता है वो उसमें राख नहीं होता है ज़्यादा, तो कोयला में भी भून सकते हैं। तो हम इसी प्रकार से इसको रख के भूनेंगे। जो इसका राख होगा काला, वही फ़ायदा करेगा। तो आप बोलोगे कि भाई हम हल्दी का चूर्ण ही क्यों ना शहद में मिलाएं, तो वो चूसने के काम नहीं आएगा, ये हल्दी चूसने के काम में आएगा। जैसे आप मुंह में रखोगे खांसी आपकी बंद हो जाएगी। इसको पूरा काला कर लेना है। तो ये हल्दी को भून लिए हैं, तो आप अपने तरीके से कोयले में या गैस में जैसे भी हो उसको भूनना है देसी हल्दी को। तो आप देखेंगे कि इसमें ये देखिए, ये इसका राख है। आपको मैं दिखाऊंगी, ये देखिए हमारे ये हाथ में लग रहा है, अंगूठे में ये राख है। तो जो इसका राख है भस्म और अंदर भी भुन जाती है, तो यही फ़ायदा करता है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ ये खांसी का अचूक दवा। और ये शहद है, शहद ये डिब्बे में हम रख लिए और फिर इस हल्दी को, भुनी हुई हल्दी को हम इसमें डाल दिए और उसमें इतना ही डालना है कि ये डूब जाए शहद में। ये देखिए, ये शहद में पूरी तरह से ये डूब गया। तो जो ये शहद है आप देखोगे तो ये शहद भी देखिए ये काला हो गया है। तो ये हल्दी को चूसने के बाद शहद भी थोड़ा सा आप खा सकते हैं। मैं आपको दिखा रही हूँ खांसी का अचूक इलाज, देसी इलाज। ये देखिए, अब इसको हम, ये हो गया। तो जब भी आपको खांसी आए तो आप इस भुनी हुई हल्दी को जो शहद में डुबाए हैं, आप एक हल्दी गांठ अपने मुंह में दबा लें और हल्के हल्के से आप उसको चूसते रहें। तो जो जली हुई हल्दी का जो राख है और जो शहद है, अंदर तक हल्दी भुन जाती है। मध्यम आंच में भूनेंगे तो अंदर तक भुन जाती है। तो ये काफ़ी कारगर होता है। जैसे आप चाहोगे कि हल्दी का पाउडर को भून के शहद में मिला लें, तो वो फ़ायदेमंद नहीं होगा। यानी जब हम जीभ पर रखते हैं हल्दी को, तो वो धीरे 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 करके आपके गले से होते हुए, जो गले में खराश है, जो गले में टांसिल होता है, जो दर्द होता है, ये सब भी में ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। गला बैठना, यानी जो गला बैठ जाता है, सर्दी की वजह से आवाज़ बदल जाती है, तो वो सब भी ठीक होता है। इसीलिए ये औषधि है हल्दी की। लेकिन अगर बच्चा छोटा है, 5 साल से छोटा है, तो आप उसको सावधानी पूर्वक दें, क्योंकि खांसते खांसते कभी कभी खांसी जैसे आई तो हल्दी अंदर भी जा सकती है। जैसे ज़्यादा खांसी आ रही है तो आप हल्दी को मुंह से निकाल दें। मुंह में जब आप रखोगे तो उसको धीरे धीरे करके उसको चूसते रहो।
जब उसका शहद ख़त्म हो जाए और उसका जो कालापन का है वो ख़त्म हो जाए, पीला दिखने लगे, तो आप उस हल्दी को फेंक दें और दूसरी हल्दी मुंह में डाल लें। और जो इसका शहद है वो शहद भी काला हो जाएगा, तो आप उसको भी थोड़ा सा चम्मच में लेकर खा सकते हैं। तो इससे आपकी पूरी तरह से खांसी ठीक हो जाएगी। जैसा इसके पहले मैं केले का भस्म का दी हूँ। केले का जो पत्ता होता है, तमाम हमारे यूजर बोलते हैं क्योंकि यहाँ केला नहीं है और केले का पत्ता कहीं से व्यवस्था भी करें तो हरा पत्ता मिलता है, तो क्या हरे पत्ते को सुखा के औषधि बना सकते हैं? तो मैं बोलती हूँ कि नहीं, वो पत्ता जो है पक जाता है। जैसे आप कच्चे केले की सब्जी बना सकते हैं, कच्चा केला खा नहीं सकते हैं, तो उसी प्रकार से जब केला का जो पत्ता होता है वो सूख जाता है तब वो औषधि के काम में आता है। तो उन सभी यूजरों के लिए भी मैं जवाब दे दी हूँ, आप सभी ऐसा ही करें, सूखे पत्ते का ही बनाएं। और उसके अलावा हल्दी का जो बताई हूँ, कमेंट में बताती हूँ कि आप हल्दी का बनाएं, तो मैं बोली कि चलो सभी के लिए हो जाएगा। आप हल्दी का औषधि ज़रूर बनाएं, आपके खांसी के अलावा कई चीज़ों में फ़ायदा होगा। लेकिन जो ज़्यादा बूढ़े सयाने हैं, वो लेटे रहते हैं, तो उनको मुंह में अगर डालना है तो उनको बैठा लें, उनको लेट के मुंह में न डलाएं, नहीं तो अटक सकता है हल्दी। और जब भी आपको खांसी आए तो आप सीधे कभी न लेटें, आप करवट होकर लेटें, तो आपकी खांसी वैसे भी कम हो जाएगी। खांसी आने वालों को सीधे नहीं लेटना चाहिए। तो मैं आपको जो ये हल्दी की औषधि दिखाई हूँ, तो हमारे तमाम यूजर पूछते हैं कि जो मैं केला का भस्म का दिखाई हूँ तो कितने दिन तक रख सकते हैं। तो उनको बताती हूँ कि कोई ख़राब होने वाली चीज़ इसमें नहीं रहती है, आप इसको 6 महीने तक रख सकते हैं। शहद जितनी ही पुरानी होती है उतनी ही उसके औषधीय गुण बढ़ते जाते हैं। उसी प्रकार से हल्दी भूनने के बाद और भी शुद्ध हो जाती है, यानी कि ये भी भस्म का ही है, पर इसके जो चूसने का है तरीका, उससे खांसी पूर्णतः ठीक होती है। तो ये जो आपको मैं दिखा रही हूँ हल्दी, आप इसको अच्छी तरीके से भूनें और इसमें शहद से भर दें, यानी जितना भी आपको हल्दी भुनना शहद से इसको भर दें। जो इसका भुना हुआ भस्म है ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। जब भी आप इस हल्दी को मुंह में डालें तो आप उस समय बात न करें, उसको आप दबा के चूसते रहें। और अगर आप अपने दांतों से हल्दी को कुतर के भी और थोड़ा सा शहद ऊपर से मिला के, जैसे कि मैं इसमें शहद है, जैसे है कम शहद है तो उसमें आप और शहद मिला सकते हैं, तो हल्दी को आप दांतों से चबा भी सकते हैं, क्योंकि जब हल्दी भूनी जाती है तो अंदर तक पक जाती है। दांतों से चबा के थोड़ी सी शहद भी खा सकते हैं और आपकी खांसी सर्दियाँ ठीक होगी। तो इसी प्रकार के जो औषधीय हमारे पास हैं घरेलू, जो कि हमारे दादाजी वैद्य थे, वो घर में बनाते थे। हमारे जब बुआ लोगों के बच्चे बच्चे थे उनको देते थे घर में, तमाम और बाकी गांव के लोग भी मांगने आते थे। तो उन्हीं से ये गुण हमने सीखा है औषधियों का, जो मैं आपको बताती हूँ। और इसी तरह के मैं आप सभी को कमर दर्द का एक अचूक नुस्खा बताऊंगी, जो आप आगे देखेंगे। तमाम हमारी बहनें, हमारे भाई पूछते हैं कि कमर दर्द के लिए उनको कुछ इलाज बताएं। बहुत ही सरल और बहुत ही सुंदर सा उपाय है, उसमें आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। अगले वीडियो में हम आपके कमर दर्द के लिए उपाय दे रहे हैं, तो आप हमारे साथ बने रहें। और इस औषधि को बूढ़े, बच्चे, सयाने कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकता है। और इस वीडियो को शेयर इसलिए करें कि उसे सर्दी आने वाली है। तमाम लोगों को सर्दी होती है, खांसी होती है, टांसिल होता है, गले में खराश होता है। तमाम लोगों को ये वीडियो मिलेगा, उनको फ़ायदा होगा और आप भी इसको आजमाएं। और आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आसान ज़िंदगी। तब तक के लिए नमस्कार।